बटुक एक समझदार और उत्साही भालू था जो जंगल के पास होने वाले खेलों को बहुत पसंद करता था। एक दिन वहां खेल प्रतियोगिता रखी गई। कुछ बच्चे हारने के डर से हिस्सा नहीं लेना चाहते थे। बटुक ने उन्हें समझाया कि जीतना जरूरी है, लेकिन भाग लेना उससे भी ज्यादा जरूरी है। उसने कहा कि कोशिश करने से सीख मिलती है और आत्मविश्वास बढ़ता है। बच्चों ने हिम्मत जुटाई और खेल में हिस्सा लिया। कुछ जीते, कुछ हारे, लेकिन सबने खूब मजा किया। सबने तालियां बजाईं और एक दूसरे की सराहना की। बच्चों को समझ आ गया कि अनुभव सबसे बड़ी जीत है। बटुक मुस्कुराया और उन्हें आगे बढ़ते रहने की सीख दी। नैतिक भागीदारी से सीख मिलती है, जीत से नहीं।